Hi Nirmal, good evening to you. Hi, good evening madam. How are you? I'm good. Finally, आपके साथ टाइम मिला. आप इतने बिजी हो ना, अभी तो आप स्टार बन गए. Congratulations for being a topper in Vadodara. You did really well. I'm so proud of you, Nirmal. Yeah, thank you madam. And, basically, I would like to say that आपके सपोर्ट के बिना तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं था. Any time for you guys. No, you're very hardworking and very committed. I'm so pleased actually. Achha, to choti si interview hai, Nirmal. So I just want your opinion so that you can help others to understand. Right. Okay. So my question will be the first one. Aap apne baare mein thoda sa jankari de dijiye hame. Hi guys. Myself Nirmal Singh Balli. I'm based in Baroda. And by qualification, I'm a chemical engineer with MBA in operation management and Six Sigma black belt. And I did post diploma industrial safety through Gujarat Safety Council. And after I did industrial environment management also. And finally, recently I passed this NIBOS exam and NIBOS IGC certification, which was one of my dream since last 5 years. And this was a great journey because just before starting this interview, I was discussing with Rohini ma'am that jab bhi guru purnima hogi to main definitely sabse pehle aapko yaad karunga. Thank you. ओके तो आप सेफ्टी लाइक आपको इतना लगाव क्यों सेफ्टी से? सी बेसिकली आई एम हैविंग 20 प्लस इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस एंड हैजार्डस केमिकल इंडस्ट्रीज एंड पेस्टिसाइड. सो आई स्टार्टेड माय करियर विद एग्रोकेमिकल्स एंड पेस्टिसाइड मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स एंड यू नो गुजरात इज वन ऑफ द बिगेस्ट केमिकल हब फॉर producing chemicals and specialty chemicals across the world. And being in chemical industry, I realized that what is the importance of safety, because we need to take care starting from gate entry to the gate exit of any product, be it storage of chemicals, be it manufacturing of chemicals or operations also. So I realized that what is the importance of safety for society, for our community also. And since beginning of my career, I was inclined, when I was initially I started my career as a production guy, but I was too much inclined for safety and process safety. So nice. As soon as I got opportunity to move on in safety, I immediately picked that opportunity, and now I am in a safety department. So but jab aap safety karte waqt fir NIBOS ki taraf kaise aaye aap? When I was interacting with so many EHS guys, nowadays we have so many EHS groups also, like EHS Gujarat, EHS Baroda, EHS India, and some international friends also who are into EHS field. So when in our routine interaction with them, I realized that the quality of education what NIBOS is giving is far apart from the regular academic courses. Correct. That was one of the reasons that I was very, very much inclined that and eager that I want to crack this exam. And as being a senior guy in a safety, I regularly conduct many interviews also. जब मैं इंटरव्यू लेता हूँ नए कैंडिडेट्स की या मेरे कुछ डिफरेंट पोजिशंस के लिए, then also while interacting with so many candidates, I can feel that the people, the candidate who is with NIBOS examination, NIBOS certification is having different quality altogether compared to the regular people. So that was one of the reason I also wanted to go through this course. Okay, we are fortunate to have you. Okay, so how did you select? There are so many institutes, but you have selected NIST. So NIST kyun? Actually, I didn't any homework for that. We can have number of other options also to go for any post,
but I asked 3 or 4 of my close friends who have gone through NIST only, mm-hmm. and they clearly told me that if you want to appear for NIBOS exam, better you go for NIST, yeah. Go with NIST only. And I took their words, so okay. I blindly follow them, a friend also. And now, that was a good decision, and that was a right feedback also for NIST. Since the beginning, like when I started to inquire for the course duration, contents, and fees, etc. Since from that starting point to the till now, when you are interacting with me now, you know, that experience was amazing. Okay. And each and every time, you know, delightment is the right word. I would say. Oh, okay. That's lovely. Yeah. NIST. One best part is NIST has faculty like you. So during the entire study program, you try to ensure that you are connected with each and every student, because in NIBOS we are coming from different background with different experience, different mindset, and ours was the first batch through digital platform, virtual platform, right? True. So you know, हर एक के दिमाग में कुछ अलग अलग थॉट थे, विदा देवर काफी कंफ्यूजन थे, काफी डिलेमा थी, बट यू ट्राइड दैट वर्चुअल क्लासरूम भी उतने ही इफेक्टिव हो और वो सक्सेसफुल हुआ भी थे. यू ट्राइड टू कनेक्ट विद ईच एंड एवरी इंडिविजुअल. मैं मुझे याद है कि क्लास में स्टार्टिंग फ्रॉम फर्स्ट टू 23 नंबर ऑफ क्लास मेंबर्स, सो यू आर ऑलवेज कनेक्टेड विद ऑल द मेंबर्स हु आर प्रेजेंट इन द क्लास. इंटेंसली हर एक का नाम लेके पूछते थे कि भाई ये पर्टिकुलर टॉपिक जो है वो पढ़ा कि नहीं पढ़ा, एंड डू वी हैव एनी डाउट्स, एंड यू नो नंबर ऑफ टाइम्स यू आर एक्सप्लेनिंग द सेम सब्जेक्ट, सेम टॉपिक, सेम कंसर्न्स विद सेम एनर्जी लेवल. देयर वाज नो there was no difference in any energy level. There was no difference. Morning 9 o'clock में अभी आपका वो energy level है और रात को 11 बजे में बात करता हूँ तो अभी आपका वो energy. So that motivates students also that because online classes, you know, this is the reality now, new reality. Correct. I wanted to ask that. Yeah. So how is that? You know, your experience on the virtual training. Because it's all together, there might be a little disconnection ki aap dekhte nahi ho directly. So wo experience aapko kaisa laga? I wanted to ask. Yes. See, now this is the actual new world for each and every students. Jee. So I would say ke COVID-19 ne hame gift bhi diye. Mm-hmm. We being in Indian, हम traditional education line में ज़्यादा जाना चाहते हैं. But by the grace of God, we can take this opportunity to go for digital learnings. Now बोलते ना कि भाई पहले ऐसा था ना कि भाई आपको स्कूल में जाना है, कॉलेज में जाना है या क्लासेस में जाना है, then only you can go for higher education. To enhance your skills also, you need to go there. So now there is no limitations. Now you can avail any knowledge session throughout the world. From anywhere. So that is one of the biggest advantage of virtual platform. Okay. So I request all students to grab this opportunity as much as they can. So now there is no limitations. So वो सारे excuses उसको उठा के फेंक दो. Okay. And see, this is the new world, this is the new fact we have to accept. We have to accept. We have to accept and be with it. And definitely, मैं तो काफी positive हूँ हर चीजों में. और जब भी मैंने NIBOS का ये class भी लिया, so that experience was amazing. So अगर किसी को fear है, what I would recommend to new student, अगर किसी को fear है कि भाई virtual classes में कैसे जाएंगे और क्या फील होगा, सो आई वुड रिक्वेस्ट देम टू जॉइन दिस क्लास फर्स्ट. तो है ही, बट उसके बाद वर्चुअल क्लासेस का भी जो डर है या कुछ क्वेश्चंस है, तो इट कैन बी रिजॉल्व्ड. सो हाउ इज दिस योर एक्सपीरियंस के 24 घंटे आपको विंडो मिली है टू डू द ओपन बुक एग्जामिनेशन.
तो आपकी उसके प्रति आपने क्या तैयारी करी है एंड लाइक वर यू टू स्ट्रेस्ड कि मुझे 24 आवर्स में ये 10 क्वेश्चंस में कैसे करूं, आपने कुछ प्लानिंग वगैरह करे थे उसके बारे में? राइट, फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने आपके एक लेक्चर्स को बहुत अच्छे से सुने थे और उस मेनली आप हर टॉपिक को क्वेश्चंस के साथ कोरिलेट करते थे कि ये फर्स्ट टॉपिक है सो दिस कैन बी द क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस टॉपिक. सो बिंग जब एग्जाम आने से पहले मैंने इतना इंश्योर कर लिया कि मैंने हर एक बुक के हर एक टॉपिक को बहुत डिटेल में पढ़ा है. डिटेल मैंने रट्टा नहीं मारा बट एटलीस्ट मुझे पता था कि ये फर्स्ट चैप्टर में इतना सब टॉपिक्स है, इतना टॉपिक्स है और ये टॉपिक्स में ये लिखा हुआ है, इतना तो पता होना चाहिए. एंड व्हाट आई हैव डन, मैंने इसका एक बहुत अच्छा इंडेक्स बना लिया था. सो चैप्टर नंबर वन उसमें ये कंटेंट्स है, ये टॉपिक्स है, ये टॉपिक्स में इतने सब टॉपिक्स है और ये सब टॉपिक्स में ये कीवर्ड्स है. काफी स्टूडेंट्स ऐसे है जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के वर्ड्स को रेगुलरली यूज ना करते हो. साथ फैमिलियर होने के लिए भी उन्हें रिपीटेड वो वर्ड्स कहाँ है, कौन से टॉपिक में है वो पता होना चाहिए. सो मैंने कई अच्छा एक्सेल फाइल में थोड़ा इंडेक्स बना के रखा था. सो मुझे हेल्प करता था कि भाई कौन सा टॉपिक, कौन सा सेंटेंस, कौन सा वर्ड, कौन से इजीली आई कैन ट्रैक देम. दिस वाज द फर्स्ट पार्ट. एंड सी 24 आवर पीरियड इज, यू नो, मैं अगर ऐसा मे बी डोंट टेक इट इन अदर, तीन पेपर लिख सकता हूँ. मैक्सिमम टाइम में क्या होता था कि जब हमें वो सिनेरियो जब आप भेजते हो, सिनेरियो पढ़ने में काफी मैंने जब अपने बाकी के कलीग से डिस्कशन किया सो उन्होंने सिनेरियो पढ़ के समझने में काफी गलती कर दी. यानी दे वर नॉट गोइंग थ्रू द कंटेंट्स. ओके, उन्होंने सिनेरियो को शायद समझा, बाद में वो सिनेरियो को अपने हिसाब से थोड़ा आर्टिकुलेट किया है इसको. और वी नीड टू स्टिक टू द कंटेंट्स गिवन इन द सिनेरियो. सिनेरियो को बहुत डिटेल में समझिए. जैसे मेरे टाइम में एक वेयर हाउस का सिनेरियो था कि देयर वाज अ वेयर हाउस नियर बाय वन बिग सिटी. And okay. that warehouse, inside that warehouse, some chemicals were stored. And how was the safety performance of that warehouse? And a new safety officer was appointed there. And now, as a safety officer, there were certain duties which he need to perform. Correct. वो scenario में mention किया था. And उसको related ही questions थे. Okay. The beauty is कि जो questions हैं ना, questions simple, question first topic से लेके end last topic तक चलते हैं. मतलब वो very clearly it is mentioned कि भाई इसमें हमें risk assessment ही करना है. और वो risk assessment में फिर question आता है. Now what happens कि we don't understand the questions. मैं I would like to request other students also कि questions को बहुत अच्छी तरह समझिए कि questions में क्या कहा जा रहा है. बारीकी से पढ़ने के लिए. बहुत बारीकी से पढ़ना. Like that, there was a very good question. What should be the likelihood? And what should be the severity of particular incident, which was given in my scenario? So, maximum लोगों ने शायद उसे ये समझा कि भाई हमें इसका risk assessment करना है. But it was not the question. उसी question ये था कि भाई आपको वो risk assessment की likelihood या severity को justify करना है. इस हद तक करनी है. और वो evidences को आपके सिनेरियो में जो वर्ड्स है सेंटेंसेस के साथ कनेक्ट करना है. सो द बेस्ट पार्ट, जैसे आप कोई भी टॉपिक पढ़ते हैं, कोई भी टॉपिक से फॉर एग्जांपल डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट लॉसेस ऑफ एन इंसिडेंट. जी जी. सो वी कैन हैव नंबर ऑफ टॉपिक्स अवेलेबल, लाइक इट कैन बी इंश्योरेंस कॉस्ट, इट कैन बी ओवरटाइम कॉस्ट, राइट. नाउ ये आपके हेडिंग्स हो गए आंसर के. बट वो हेडिंग्स के साथ आपने जो आपको जो सिनेरियो दिया है वो सिनेरियो में थ्रू आउट द सिनेरियो यू कैन फाइंड सम पॉइंट्स वेयर इट कैन बी कनेक्टेड. सो आपको वो सारे पॉइंट्स आपके आंसर के की हेडिंग्स के साथ कनेक्ट करना है.
तो ही आपका आंसर यानी आपके जो बुक्स के टॉपिक और आपका जो सिनेरियो के आंसर है वो मैच होगा. तो आपको सिनेरियो को भी छोड़ना नहीं है और आपको आपके जो आंसर है उसको भी पकड़ के रखना है, आपको कनेक्ट करना है. दैट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग वी नीड टू डू. सो बिफोर स्टार्टिंग फॉर एग्जाम वी नीड टू क्लियरली अंडरस्टैंड द रिक्वायरमेंट दैट ये सिनेरियो को हम बहुत डिटेल में पढ़े समझे, उसमें हमारे सब्जेक्ट यानी हमारा थॉट प्रोसेस ना ऐड करें. करेक्ट. अगर उसमें सिर्फ इतना ही लिखा है कि भाई 3 एक्सीडेंट्स हैपन तो 3 लिखे, 4 लिखने या 6 लिखने की जरूरत नहीं. वी डोंट नीड टू गो हाइपोथेटिकली, फोकस ऑन दैट कंटेंट्स ओनली. सो अदरवाइज द एग्जाम पैटर्न इज वेरी वेरी इजी बिकॉज वेरी इजी. ओके, दैट एक्चुअली ये एग्जाम पैटर्न मुझे पर्सनली इतनी इंप्रेस की ना बिकॉज दैट एज एन एम्प्लॉय व्हेन यू आर इन द फील्ड जी व्हेन यू आर इन द बैटल सो इट कनेक्ट्स योर क्रिएटिविटी के भाई आपको एक्चुअल फील्ड में जाके क्या करना है, कनेक्ट विद द एक्चुअल परफॉर्मेंस. सो जितने भी सिनेरियो है क्वेश्चंस है वहां आपको बीइंग अ सेफ्टी ऑफिसर बीइंग अ सेफ्टी मैनेजर और बीइंग अ सम सीनियर पीपल एज अ की पोजीशन एज अ की पोजीशन हैंडलर व्हाट यू नीड टू डू व्हाट यू आर सपोज टू डू वो क्रिटिकल थिंकिंग जो है वो आपको कोप करता है. सो मैं रियली इतना खुश हुआ वो एग्जाम पैटर्न देख के, बोला यार ये सिर्फ रट्टा मार के हमें उसी पास करके सर्टिफिकेशन नहीं देता. सो आई रियली मैंने वो एग्जाम जब दी तब मुझे ऐसा फील हुआ कि क्योंकि आपका पर्सनल एक्सपोजर पता चलता है कि आप किस तरह से उस सिनेरियो को एसेस कर पाते हो. वेरी नाइस. बिकॉज़ दैट कवर्स और सिनेरियो के सारे टॉपिक्स पे दैट कवर्स के बीइंग a safety person, what you need to deliver at ground floor, software team, how you can deal with the workers, how you can deal with the middle management, how you can do the core areas as a safety officer. It can be risk assessment, it can be some training, it can be other important actions, how you can deal with some external agencies, and how you can convince your senior management for budgetary approval or some other approvals. So this covers a total package. वो सिनारियो और उसके क्वेश्चंस आपको कहीं ना कहीं एक सेफ्टी ऑफिसर का ओवरऑल रिस्पांसिबिलिटी है उसके एरिया में घुमाते हैं. एंड इट इज वेरी यूजफुल एंड दैट इज द रियल लाइफ. करेक्ट, रियल लाइफ को ही काफी इंपॉर्टेंट है. या थैंक यू सो मच आदरणीय. मुझे एक लास्ट सवाल एक पूछनी है निर्मल कि नाउ दैट यू हैव एक्वायर्ड अब जो आपका ड्रीम था निवॉश का एक सर्टिफिकेशन आपके आपके पास आना ही था, आपने पा लिया है, तब यहाँ से अब आगे आप क्या सोच रहे हो? बिकॉज द लेवल 6 इज वेटिंग फॉर यू निर्मल. आई डिडंट नेक्स्ट ईयर डेफिनेटली आई विल गो फॉर दैट. ओके, इन एडिशन टू दैट आई विल लुक फॉर सम प्रोसेस सेफ्टी मैनेजमेंट कोर्सेस आल्सो. ओके, प्रोसेस सेफ्टी मैनेजमेंट. यस दैट्स वेरी गुड बिकॉज निवॉश सर्टिफिकेशन की वैल्यू बहुत ज्यादा है थ्रू आउट द वर्ल्ड. जी, तो आप सही फोकस पे जा रहे हो निर्मल. थैंक यू सो मच, आपने मेरे लिए टाइम निकाला, एनआईएसटी के लिए टाइम निकाला, एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली बाकी जो स्टूडेंट्स है एस्पायरिंग स्टूडेंट्स उनके लिए आप जो बोल बता रहे हैं उनको ज्यादा आपकी तरफ से जब आता है एज अ स्टूडेंट व्हाट यू हैव फेस्ड उनको ज्यादा क्लैरिटी मिलती है इनको कोर्स को परस्यू करने में. जी हाँ, थैंक यू सो मच. या थैंक यू. थैंक यू. बाय बाय बाय.